वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं तमाम अपने देखने वाले दोस्तों से खबर शेयर करना चाह रहा हूँ कि इस वक्त हमारा सूबा खैबर पख्तूनख्वा सैलाबी आफतों की जद में है। खुसूसन बोनेर का एरिया या इसी तरह मिंगोरा का एरिया, सवात का एरिया, बाजोड़ का एरिया और बटग्राम के कुछ एरियाज और मानसेरा की कुछ बस्तियां भी ये इंतहाई शदीद सैलाबी कैफियत में है। अभी हमारी बात हुई हज़रत मौलाना मुफ्ती फजल गफूर दामत बरकातुहुल आलिया, जो हमारे बोनेर से साबिक़ा MPA भी हैं जमीयत उलमा इस्लाम के। वो अपनी पूरी टीम लेकर वहाँ पहुँचे हुए हैं। अंसारुल इस्लाम के जवान वहाँ मौजूद हैं, जमीयत उलमा इस्लाम के रज़ाकारों के दस्ते वहाँ मौजूद हैं। वो जो बता रहे हैं ना, इंतहाई दुखी सूरत हाल है। यकीन माने बड़ा दिल दुखा है। बस्तियों की बस्तियां सफ़े हस्ती से मिट गई हैं, बाजारों के बाजार सफ़े हस्ती से मिट गए हैं। पीर बाबा अस्पताल में सैकड़ों वहां पर शुहदा की और इन बेचारों मजलूम मुसलमानों की और मजलूम अवाम की, मर्द औरतों की, बच्चों की लाशें पहुंची हैं। उनकी तादाद कोई 100 के लगभग पहुंच चुकी है। कुल मिला के खैबर पख्तूनख्वा में अमवात की तादाद 200 क्रॉस कर चुकी है और बाजारों के बाजार बह चुके हैं। इस पे अल्हम्दुलिल्लाह बाकी सारे भी काम कर रहे हैं वहाँ माशाअल्लाह। हज़रत कायद मिल्लत इस्लामिया मौलाना फजल रहमान के हुक्म पे जमीयत उलमा इस्लाम के रज़ाकार भी वहाँ मौजूद हैं। तो मेरी तमाम देखने वालों, सुनने वालों साथियों से गुजारिश है कि अगर आप खुद नहीं पहुँच सकते तो उनके लिए दुआएं ज़रूर करें, उनके लिए इमदाद ज़रूर करें। मैं आपको बताऊँ, अभी एक मौलाना मुफ्ती साहब हैं, मुफ्ती साहब मुझे उनका नाम भूल गया, मैं उनकी बात पढ़ रहा था कि उनको मलेशिया से कॉल आई है कि आपके पास फलां नाम की बच्ची फलां बिनते फलां पढ़ती है। उन्होंने कहा जी पढ़ती है। कहा जी उस बच्ची को संभाल के रखे, हम उनके रिश्तेदार में मामू हूँ और मामू की फैमिली है, हम बात कर रहे हैं, हम आकर उसको लेंगे। उस बच्ची की सारी फैमिली सैलाब में बह गई, सारी फैमिली, अंदाजा लगाओ। और वो बच्ची बेचारी परेशान है मदरसे में कि मुझे घर वालों ने पैसे भेजे थे, पता नहीं मिले हैं कि नहीं मिले। कलेजा मुंह को आता है बात सुन के। आफत होती है। मैं आफत पे कोई इधर उधर की बात नहीं करना चाह रहा, फकत अल्लाह रब्बुल इज्जत की उसमें बारगाह में सर्ब सुजूद होकर मांगने के लिए बात कर रहा हूँ। जितने मेरे दोस्त हैं, जितने सुनने वाले हैं, इस बात को आगे फैलाएं, साथियों तक पहुंचाएं। जो पहुंच सकते हैं वो पहुंचे, माली, दामे, दिरमे, कदरे, सुखने, जितना तावन उनके साथ हो सके आप जरूर कीजिए। आप हैरान हो, मैंने वहां की देखिए मोहल्ले के मोहल्ले वो सारे के सारे गर्कियाब हो गए हैं। वहां पर कोई पता नहीं है कि क्या सूरत हाल है। और पता नहीं है बारिश का कोई कहता है क्लाउड ब्रेस्ट हुआ है, कोई कह रहा है पता नहीं सैलाबी कोई दरिया बिफरा है। वाकई दरिया सवात को बिफरा है, उसकी सूरत हाल और उसकी मौजें कैसी हैं। बस अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ मुतवज्जे होना चाहिए। ये हर जगह के मजलूम की आहें हैं, खुसूसन मजलूम कश्मीर, मजलूम फलस्तीन, बाकी हर जगह के मजलूम मुसलमान जिनको दिन दिहाड़े जिनके ऊपर जुल्म है, तशद्दुद है, उनकी आहें भी हैं। और इसी तरह हम उसके बदले में अपने मुसलमानों की लूट भी नहीं रहे। फलस्तीन वालों के लिए कल रो रहे थे, उधर उधर की बातें कर रहे हैं, कोई तामुन की बात नहीं है। अब अपने सूबे पर ये सब कुछ आ गया और वो सैलाबी शक्ल में आ गया, आफत की शक्ल में आ गया। मैं नहीं कहता ये अजाब है, अब मैं आजमाइश समझ लेता हूँ, लेकिन हमें इसके लिए आगे बढ़ना चाहिए। साहिब खैर लोगों को अपने मालों के मुंह खोल लेने चाहिए। अब यकीन माने, आज मैंने अस्पताल के एक बड़े जिम्मेदार, वहां पीर बाबा अस्पताल बोनेर के, उस बड़े बंदे की, डॉक्टर्स की बात सुनी, मैं हैरान रह गया। वो कहने लगे कि जिन लोगों के पास सफेद कपड़ा है वो भिजवाएं, हमारे पास कफन खत्म हो चुके हैं। अंदाजा लगाओ, कफन खत्म हो चुके हैं। हमारे सूबा खैबर पख्तूनख्वा का सरकारी हेलीकॉप्टर गिर के चला गया है, वो खत्म हो गया। उसमें बेचारे हमारे मुसलमान भाई शहीद हुए हैं, उनके लिए भी दुआ फरमाएं। बाकी हजरात हैं जो फैमिली की फैमिली चली जाए, आप मुझे बताएं, मोहल्लों के मोहल्ले चले जाएं, बाजार के बाजार चले जाएं, इलाके के इलाके चले जाएं, वहां क्या सूरत हाल होगी। तो बहरहाल मेरी आप तमाम हजरात से मुख्तसर गुजारिश है इस वक्त
کہ آپ اس درد دل کو سمجھیں، اس بات کو آگے پھیلائیں، جتنا ہو سکے ساتھیوں تک اس بات کو آگے چلائیں کہ ہم ان کا تعاون کر سکیں، چاہے وہ بٹگرام کے حضرات ہوں، مانسیرا والے ہوں، یا وہ سوات والے ہوں، مینگورا والے ہوں، بونیر والے ہوں، باجوڑ والے ہوں، جتنے بھی ہمارے مظلوم ہیں ان کی مدد اور نصرت کے لیے ہم نکلیں۔ جو جا سکتا ہے وہ پہنچے، جو نہیں جا سکتا وہ اپنی آئی ڈیز کے ذریعے ان کی مدد کے لیے بات اٹھائے، اپنی آواز کے ذریعے بات اٹھائے، دام در میں قدر و سخن جو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے ہمیں اموال عطا فرمائے اس کے ذریعے کریں۔ تو میں اس وقت حالت سفر میں ہوں، یقین مانے میں آپ کو بتاؤں آپ حیران ہو جاؤ، میں یہ درد دل آپ حضرات سے شیئر کر رہا ہوں، اور آپ حضرات سے امید رکھتا ہوں کہ آپ یہ پیغام بھی آگے پہنچائیں گے اور اپنی آئی ڈی سے بھی آپ پیغام خود جاری آگے فرمائیں گے، اور ان کے لیے مظلوموں کے لیے دعائیں بھی کریں گے اور دوائیں بھی کریں گے انشاءاللہ۔ جزاکم اللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔